इद्दी भर की ये चिड़िया धरती की सबसे तेज क्रिएचर है, क्योंकि ये अपने पंख को 1 सेकंड में 80 बार फड़फड़ा सकती है। दरअसल इस चिड़िया का नाम है हमिंगबर्ड, जो अपने शानदार फुर्ती के लिए जानी जाती है, जिसका दिल 1 मिनट में 1200 बार धड़कता है। ये खुद को इतना बैलेंस कर सकती है कि ये आसमान में एक जगह खड़ी रह सकती है और पीछे की ओर उड़ भी सकती है। इसके अंदर जितनी फुर्ती है उतनी एनर्जी ये खर्च भी करती है। इसलिए इसे हर 10 से 15 मिनट में भूख लगती है। लेकिन इनका खाना नहीं होता, बल्कि इनका ज़्यादातर पीना होता है, क्योंकि ये फूलों का रस पीती है, वो भी दिन भर में 1000 से 2000 फूलों का रस।